हर चीज में तो तुमने अक्ल इस्तेमाल की, हर चीज में तो तुमने अक्ल इस्तेमाल की, लेकिन मुझे समझने में, मेरी दीन को समझने में जो है तुमने अक्ल नहीं इस्तेमाल की। तो हम क्या बोलेंगे? हमारी अक्ल अल्लाह मियां चढ़ने गई थी उस वक्त। क्या ख्याल है ना? यही बोल सकेंगे और क्या बोल सकेंगे। पूछेंगे कि कहाँ चढ़ने गई थी। ये जो है, अकल तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। बोलते अकल नहीं इस्तेमाल करो, भाई अकल क्यों ना इस्तेमाल करें? अल्लाह ने अकल दी है ताकि हम इस्तेमाल करें। अगर अकल को नहीं इस्तेमाल करेंगे तो क्या होगा आमना? तो अगर हम अकल को इस्तेमाल नहीं करेंगे तो हम पढ़ लिख कैसे करेंगे? पढ़ेंगे या लिखेंगे कैसे? सही है। और कोई जवाब देगा? अकल हम इस्तेमाल नहीं करेंगे तो क्या होगा? आखिरत के दिन अल्लाह ताला पूछेंगे कि तुम्हारी अकल कहाँ गई थी, क्या घूमने फिरने गई थी? सही बोल रही है, लेकिन पता है क्या होगा? अगर अकल नहीं इस्तेमाल करेंगे ज्यादा दिन तो अकल में जंग लग जाएगा, है ना? फिर लग जाएगा जंग, और फिर हम परेशान होंगे, हमें फिर चीजें समझ में नहीं आएंगी। तो अकल तो इंसान को हर लम्हा इस्तेमाल। अस्सलाम वालेकुम तौबा, कैसी हैं आप? खैरियत से हैं? तो अकल बहुत जरूरी है। अच्छा, दूसरी बात ये बताइए कि मैं अपनी जगह पे यहाँ बैठा हुआ हूँ अपनी टेबल पे, और बोलूँ या अल्लाह मुझे मुर्गी खाने का दिल चाह रहा है, मेरे लिए मुर्गी भेज दें। अल्लाह मुझे ये चीज पीने का दिल चाह रहा है, अल्लाह भेज दे। तो क्या वो मुर्गी आ जाएगी खुद ब खुद हवा में उड़ते हुए? ठीक है, नहीं, और आके मेरी टेबल पे पक के, जाना पड़ेगा। ठीक है, नहीं आएगी ना? सही बोल रही है। मेरी आवाज आ रही है आप लोगों को सही या कट के आ रही? जी, आ रही है मट्टी का। आजकल सही आज आ कुछ रही है। इंटरनेट का प्रॉब्लम हो रहा है। कभी ठीक आ रही है, कभी मुझे कट तो कट के यहाँ पे सही आ आ रही रही है। है। ये देखिए, मट्टी का गिलास, अच्छा, बस वो मेरा ख्याल यहाँ पाकिस्तान में, यहाँ मट्टी का पे गिलास। इस इलाके में कुछ इंटरनेट का प्रॉब्लम हो रहा है। राधे, हालांकि मेरे जो पहाड़ है ना, हमारे पास मैं आपको मट्टी का दिखाता हूँ, पहाड़ के गिलास ऊपर जो है ना वो लगा हुआ है सिग्नल टावर। आपको पहाड़ नजर आ रहा है? ये वाला पहाड़, है। जी ये जो ऊंचा जी। जो है ना पहाड़ ऊंचा, उसमें लगा हुआ है सिग्नल टावर बिल्कुल पहाड़ के ऊपर, और मेरे से बिल्कुल डायरेक्ट कांटेक्ट है उसका। लेकिन उसके बावजूद जो है वो इंटरनेट आपकी प्रॉब्लम आवाज कटती है। कर रहा है। पता नहीं क्या हुआ। बहर मैंने हॉटस्पॉट बनाया, लेकिन इसमें भी तो अल्लाह करे सही हो जाए। तो मैं आप लोगों से बात बोल रहा था कि हमें जो चीज़ चाहिए होती है हम उसके लिए मेहनत करते हैं ना, मेहनत किए बगैर तो नहीं मिल सकती। ठीक है, हम यहाँ बोलेंगे नहीं, हम अल्लाह हम तो मैं घर से बाहर नहीं निकलूंगा, खुद ब खुद पैसे उड़ के मेरे घर में आ जाए, और आप नमाज में नमाज पढ़ते रहें और कुरान पढ़ते रहें और दुआएं मांगते रहेंगे या अल्लाह मेरे पैसे उड़ के आ जाए, तो क्या पैसे आ जाएंगे? पैसे नहीं आएंगे। नहीं, वो तो ठीक है ना? सिर्फ तकलीफ में होते हैं कि पैसों के विंग होते हैं। तो अल्लाह ने उसका तरीका बताया है कि भाई अगर तुम्हें पैसे कमाने हैं तो तुम्हें मेहनत करनी पड़ेगी, अगर तुम्हें खाना खाना है तो तुम्हें मेहनत करनी पड़ेगी, अगर तुम्हें ये चीज चाहिए तो तुम्हें मेहनत करनी पड़ेगी। कोई मेहनत के बगैर तो नहीं मिल सकता। अब हम घर में बैठे हैं और बड़ी जानेमाज में बैठे हैं, अल्लाह मुझे हमें जन्नत दे दें, अल्लाह हमें जन्नत दे दें। भाई जन्नत के लिए आपको जन्नतियों की तरह काम करना पड़ेगा। जो कुरान बोलता है कि भाई ये करोगे नेकी करोगे, या अपने अपना जो अल्लाह ने तुम्हें माल दी है, अकल दी है, ताकत दी है, उनको सही तरीकों से इस्तेमाल करो। और अगर तुम सही तरीके से इस्तेमाल करोगे तो तुम्हें जन्नत मिलेगी। अगर तुम मेरे दीन के लिए काम करोगे और दीन को सबसे पहले अपने ऊपर नाफिज करोगे, पहले मैं तो मुसलमान हूँ, अब मैं दूसरों को जो है नसीहत करूँ अच्छे मुसलमान होने की, ठीक है, तो फिर तो मुझे सवाब मिलेगा, मुझे जन्नत की उम्मीद। अब मैं खुद अपने ऊपर अप्लाई नहीं कर रहा, ना मैं कुरान पढ़ के डायरेक्टली समझ रहा हूँ कि अल्लाह मुझसे चाहते क्या है।
बल्कि मैं सुनी सुनाई बात, यहाँ से कोई बात आ गई, वहां से कोई वीडियो आ गई, वहां से कोई व्हाट्सएप का छोटी सी क्लिप आ गई, वो बड़ा खुश हो रहा हूँ, देख रहा हूँ। और वो व्हाट्सएप, ठीक है, मैं समझ रहा हूँ कि इसके जरिए मुझे जन्नत मिल जाएगी, वो तो नहीं होगा। उसके लिए तो मुझे कुरान के मुताबिक, आपका हैंड रेज हुआ है। सर, आमना कुछ कह रही है। जी आमना बोलिए, आवाज आपकी नहीं आ रही। सर आपको पता है मैं मिट्टी के गिलास में पी रही हूँ पानी। कौन से, ये ऐसे गिलास में? ऐसे। हाँ, मिट्टी के गिलास में। सुभान अल्लाह। ठीक है ये ना। हमने खरीदा था स्पेशली पाकिस्तान से। सर, अच्छा, जी बोलिए। और बाबा की तो ख्वाहिश है कि ना सर सलमान से वो भिजवा दे आपके लिए सफेद शहद। क्या भिजवा दें, सॉरी? सफेद शहद। सफेद शहद, अच्छा वो कौन सा है? मुझे अगर नाम भेज दें वो। शायद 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 वो वैक्स होगा। शायद वो वैक्स होगा। और किसी ने बाबा को छत्ता दे दिया था एक दफा। अच्छा, माशाल्लाह, जी जी। छत्ते वो हमारे भी उसमें होते हैं ना, जो सर, उसामा है सर, बच्चा मेरे बेटे, उनके भी। जी जी छत्ते में बोलिए। कई बात है सफेद शहद। सर, हम लोग जद्दा से लाए हैं। अच्छा, सर, माशाल्लाह। कांता, आप कुछ बोल रही हैं? कौन बोल रहा है बीच में? सर और की मैं आवाज आ रही है, फातिमा बोल रही है मेरी बेटी। बोलो, हम ताइफ गए थे कल। कहाँ गए थे? ताइफ एक जगह है। वह ताइफ गए थे, पहाड़ियों वाली जगह? अच्छा, माशाल्लाह। हाँ, वहां सुभान पे अल्लाह। ताइफ में गए थे तो ना खूब अच्छा, सर्दी है वहां पे। मोटे मोटे हाँ, गजरे ताइफ में तो सर्दी होती है, वो तो ऊंचा है ना पहाड़ पे, वहां तो सुना बर्फ अच्छा, भी गिरती है सर्दियों में। फूल भी थे। फूल भी थे सर। अब स्प्रिंग आ रहा है सर हाँ, अब आबे। स्प्रिंग आ रहा है। जी जी बोलिए। अब तो मैं कह रही हूँ कि ना फूल भी थे ताइफ में और बर्ड्स सुभान बहुत अल्लाह। उड़ रहे हैं। अच्छा, सुभान अल्लाह, अल्लाह की शान है। हम ठीक, और बिल्कुल हमने आप। लाल फूल भी देखे थे अच्छे से लाल, खूब। अच्छा, बहुत खूब, सुभान अल्लाह। और देखें हमने रंग फूल। एक प्लांट भी देखा था पत्थर में भी। ये हाँ, बताइए कि फूल को रंग किसने दिया? हाँ, कोई एक बताएगा मिनट। फूलों को रंग किसने दिए? मालिक अल्लाह। ने? अल्लाह ताला इंसान ने। ने थोड़ी हर दिए होंगे। चीज को, जी, हर चीज को अल्लाह ने रंग दिया है। हर चीज को अल्लाह ने उसकी सिफात दी है। अल्लाह ही है ना हर एक चीज का बनाने वाला। अल्लाह ही ने हमें हर चीज बताई है कि अच्छा क्या होता है, गलत क्या होता है, और किस में बताया है हमें अल्लाह ने? कुरान में। कुरान कुरान में। में बताया। जी जी, बिल्कुल सही आप बोल रही हैं, हमें कुरान में बताया। अब हम कुरान पढ़े नहीं और समझे नहीं, और हम बोलें कि भाई हमें जो है हम अच्छे मुसलमान बन जाएंगे, तो किस तरह मुमकिन है? जी बोलिए। मैं कह रही हूँ कि ना सर आमना ने जारियात खत्म कर ली। ओ माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। फातिमा सही की सूरत हमजा। पहले फातिमा सूरत हमजा को हमजा कहती थी। है, कोई नहीं, बिल्कुल सब ऐसे ही कहते हैं, फिर उनको सीख जाते हैं, फिर उनको मालूम हो जाता है। इसी तरह हम भी तो कहते थे, अब हमजा में सीखते आ सीखते बड़े गई। हो गए। ठीक है ना। तो मैं, जो इम्पोर्टेंट चीज है वो ये है कि बराबर। अल्लाह ने दुनिया इस तरह बनाई है कि उसमें आपको कुछ करना पड़ता है कुछ हासिल करने के लिए। ये नहीं हो सकता। मुसलमानों ने गलती क्या की? मुसलमानों ने गलती ये की कि वो दुनिया को छोड़ के और जानमाज़ों पे बैठ गए और तस्बीह पढ़ने लगे और दुआएं मांगने लगे बगैर काम किए। उसका नतीजा क्या हुआ कि मुसलमान नीचे जाते गए, मुसलमान दीन से बाहर निकल गए, इस्लाम को छोड़ दिया। और फिर जो दूसरी मतलब मतलब कौमें स्कूल की हैं, बातें बंद हो गई। सॉरी, कुछ जी बोल रही हैं आप?
दीन इस्लाम के दरवाजे बंद हो गए। किसके दरवाजे? दीन दीन के? नहीं इस्लाम। नहीं, इस्लाम के तो हमेशा दरवाजे खुले होते हैं। अल्लाह बोलता है मैं तुम्हारी शारक, जो हमारी वो होती है ना, खून के जो मेन ब्लड वेसल होती है, जिसको अगर वो कट जाए तो आदमी, ये जो चीज होती है वो मर जाती है। तो अल्लाह तो बोलता है मैं तुम्हारी शारक से ज्यादा करीब हूँ। तो अल्लाह तो हमेशा वहीं है, आपके बहुत करीब हैं। और अल्लाह चाहते हैं कि हम अल्लाह के अहकाम को फॉलो करें और अल्लाह से मदद मांगे, और हम करेंगे तो अल्लाह बोलता है फिर मैं आपको जन्नत दूंगा, मैं आपको तरक्की दूंगा, मैं आपको सही इंसान बनाऊंगा। और ये इंसान जो होता है, ये यानी सब सिफात जो है ना इंसान के अंदर अल्लाह ने डाली हुई। ठीक है, तो हम जब ये सोचते हैं ना, जब हम गौर करते हैं, और हम फिर इन सिफात को, इन क्वालिटीज को इस्तेमाल कर सकते हैं दीन को समझने के लिए और अल्लाह के रास्ते पे चलने के लिए। ये नेचुरल इंसान होता है। आवाज आ रही है आप लोगों को मेरी, या आवाज कट रही है? आवाज आ रही है। आ रही ओके, है। सही है। और कानिता, आप क्या आपने दिखा तो रही किया हैं? सब ये किया। क्या चीज है कानिता? मैं कुछ दिखा नहीं रही हूँ। मैंने अच्छा अच्छा अच्छा। बुक को स्केल बनाया हुआ है। सही है, ठीक है, सही है। मैं आपसे बोल रहा था ना कि इंसान को अल्लाह ने बहुत जबरदस्त इंटेलिजेंस दी है। वो सोचता है कि 1 बिलियन ईयर पहले, 1 बिलियन कितने, 1 बिलियन पे कितने जीरो होते हैं? 1 बिलियन में कितने जीरो होते हैं? 100 में 2 जीरो होते हैं ना, 1000 में 3 जीरो होते हैं। 1 बिलियन में कितने जीरो होते होंगे? कोई बताएगा? बहुत सारे। कितने? 1000 में 3 जीरो? ये 5। नहीं, 5 तो हो गया, 10,000 के बराबर हो गया ना। नहीं, 1 लाख के, वही 100,000 के बराबर हो गया। 1 मिलियन में 6 जीरोज होते हैं, और 1 बिलियन में 9 जीरोज होते हैं। 1 0 0 0 0 0 0 0 0 0 9 जीरोज। तो आप सोचिए कि आदमी को अल्लाह ने इतनी अकल दी है कि वो ये भी सोच सकता है कि अच्छा 1 बिलियन ईयर पहले जमीन में क्या होता होगा। 9, हाँ 9 सही। तो वो, हम अल्लाह ने इतनी, अच्छा मैं अभी आपको एक वीडियो दिखाता हूँ। ये किसी ने, जो भी साइंटिस्ट है उसने सोचा कि भाई दुनिया इस तरह बनी थी। ठीक है, वो बड़ी इंटरेस्टिंग है। मैं जरा उसको देखूं कि ये है किधर। डाउनलोड्स, ओके, फुल हिस्ट्री, ठीक है। जूम, शेयर स्क्रीन, नहीं सॉरी गलत हो गया। इसको पहले खोलना पड़ेगा मुझे। डाउनलोड्स, It can be very difficult today for a person to imagine that life on our planet was once different. अच्छा मैं भी आपको दिखाता हूँ, ठीक है, 1 मिनट। शेयर टीवी, शेयर साउंड, शेयर, मुझे बताइएगा जब नजर आएगी तो। ओके। It can be very difficult today for a person to imagine that life on our planet was once different than it is now. Of course, you can imagine yourself as a medieval knight or even a Viking thanks to historical films, TV shows, and a bit from school textbooks. But what about the time when there were no people on Earth at all? Or were there once distant ancestors of humans who lived so far in the past that they aren't even remembered by Hollywood? Well, while scientists have not yet invented a time machine, I suggest you take a look at the history of our planet with your own eyes. To begin with, let's go back to the past. 4,600,000,000 years ago, our Earth didn't exist yet. There was only a newly formed proto-sun and a ring of gas and dust. An incredibly beautiful sight. But we're interested in something a little different.
Fast forward time a little bit ahead. 4,540,000,000 years ago, our planet was formed. Back then, it was about as far from inhabitable as possible. The conditions on Earth were really hellish. Instead of the usual landscapes, there was a sea of fire from molten rock. There were radioactive elements all around, and the surface temperature reached 4,700 degrees Celsius. That's about 8,500 degrees Fahrenheit. Instead of air, there was carbon dioxide, nitrogen, sulfur, and water vapor. Instead of solid land, magmatic oceans. Add to that the constant bombardment from large asteroids, and you get a picture that's more like the end of the Earth than its beginning. After several million years, as the result of a collision with a young planet called Theia, the moon was gradually formed. One day back then lasted about 6 hours. With such a short day, having time for anything would be simply impossible. It's good that the workday didn't exist yet. From about 4,100,000,000 years ago to 3,800,000,000 years ago, the late heavy bombardment hit the Earth, a huge number of asteroids. Some scientists suggest that at this time, there were already oceans on Earth, despite its high temperature. Honestly, I barely believe it, but who am I to argue with scientists? It was the asteroids that helped the planet gradually become covered with water. According to one theory, the asteroids carried with them a tiny amount of life-giving moisture and delivered it to Earth. That's how, over billions of years, about half of the water of the world ocean came to Earth from space. After the bombing ended, that is about 3,800,000,000 years ago, the temperature of the Earth began to slowly decline. But current life forms couldn't survive on the planet's surface anyway, because there was no oxygen in its atmosphere, and there was no ozone layer to block ultraviolet radiation. However, there are fossils which are about 3,500,000,000 years old, which means that life on Earth could have arisen much earlier than we used to think. From 3,200,000,000 to 2,800,000,000 years ago, almost the entire surface of the planet was occupied by a shallow ocean, the temperature of which ranged from 55 to 88 degrees Celsius. That's 131 to 190 Fahrenheit. However, microorganisms were already inhabiting this hot water. The land was only volcanic islands, which were slowly growing over time. Just imagine how hot it was. The days began to lengthen, and about 2,500,000,000 years ago, the first supercontinent, Kennerland, began to form. So let's fast forward a little. 1,500,000,000 years ago. Earth days now lasted at least 16 hours, though complex organisms still didn't exist. But lithospheric plates continued moving, and after 400 million years, created another supercontinent, Rodinia, and after some time, Pangaea. About 650 million years ago, according to popular theory, our planet was a snowball. Literally, this theory is called Snowball Earth. Scientists assume that everything was completely covered with ice, and even the equator was as cold as modern Antarctica. It's scary to even think what the temperature was at the poles at this time. But even under a thick layer of ice, the planet maintained a fairly high temperature. No ice age can kill volcanoes, and the carbon dioxide from their eruptions, which accumulated in the atmosphere, gradually melted the glaciers. This melting released a huge amount of oxygen, which forever changed the planet. About 541 million years ago, the Cambrian explosion occurred. Temperatures rising to 30 degrees Celsius or 86 Fahrenheit, and a record concentration of oxygen caused a huge number of living organisms to emerge. The biological diversity was so impressive that some creatures even developed exoskeletons to protect themselves from being eaten by others.
Researchers believe that almost all of the existing types of animals appeared during this period. The length of the day now reached 22 hours. 450 million years ago, plants and arthropods began to actively conquer the land. 419 million years ago, the first insects appeared. About 300 million years ago, most of our planet was occupied by swamps. Many scientists, such as Professor Frederick Rich, hold this view. But the swamps of antiquity were not like modern ones. Some plants reached 30 meters in height. That's about 100 feet. And giant insects flew everywhere. This was thanks to the high oxygen concentration. Be glad that our modern dragonfly's huge ancestors didn't survive to this day. Seriously, that wouldn't be the most pleasant replacement for pigeons. 252 million years ago, the Permian-Triassic extinction event took place, destroying 96% of marine species and 73% of terrestrial vertebrate species. Most likely, numerous eruptions became the cause of extinction. The air was filled with ash and carbon dioxide. There was little sunlight, plus lava was flowing everywhere. Anyone could die in this environment. Dinosaurs then arrived to replace the destroyed species. But not only did huge dinosaurs divide the planet among themselves, the continents also moved. About 175 million years ago, Pangaea began breaking up. The Atlantic and other oceans appeared, and the world began taking on its current form that we see today. At this time, you could find the first pine trees, praying mantises, and bees. 50 million years ago, the power over the planet was then passed on to mammals. Without dinosaurs, they began feeling freedom, actively spreading around the planet and evolving with all their might. Meanwhile, the length of the day had reached almost 24 hours, and the temperature stably remained near the 24 degrees Celsius mark. That's about 75 Fahrenheit. About 8 to 4 million years ago, according to scientists, an important split occurred. The ancestors of modern apes began separating from our ancestors, each heading down their own evolutionary theory है. It's not और ये लोग ये समझते हैं कि इंसान जो है वो बंदर से बना है, लेकिन कुरान क्या बोलता है? कुरान बोलता है कि इंसान को अल्लाह ने बनाया. कट के आ रही है. अच्छा, एक मिनट. अभी कैसी आ रही है आवाज? कुछ बेहतर हो? जी, अब सही है. अच्छा, वो इंटरनेट का इश्यू है बेटे. लेकिन मैं आपको ये बता रहा था कि देखिए, वीडियो आ रही है. मैं वीडियो बंद कर दूं अपने? पूरी नहीं थी. सही. students. आपकी आवाज सही से नहीं आ रही. ये आवाज Hello. आप देख कि अल्लाह, ये तो इन्होंने, कोई भी साइंटिस्ट था उसने चीजों को देख लिया, इस तरह होगी, बनी इस तरह होगी. अल्लाह. सर, बार बार आपकी वॉइस कट कट के आ रही अब है. थोड़ी बेहतर हुई है? नहीं हुई. बीच में बेहतर होती है, फिर खराब होती है. अभी भी कट कट के आ रही है. जब मैं अपनी आवाज सर, आप हेडफोन्स लगा के चेक करें, शायद उससे ज्यादा अच्छी है. Achieve the model.
You should say she sounds like a piano. टीचर हैं, काफी बड़े टीचर हैं ये टीचर जो है ना for the whole his life he used अभी to be आवाज in कुछ बेहतर अभी है? ships में as a captain आवाज कुछ बेहतर हुई है? आर्मी अच्छा की चले, मैं देखता हूँ, नहीं तो फिर मैं अपने वाईफाई से आती है करूंगा। और कभी ठीक आती है। हाँ बेटी, वो इंटरनेट का है। अच्छा कानिता, आपका हैंड रेज हुआ है, आप कुछ पूछना चाह रही थी? जी, क्या सच में मैंने बहुत सारी वीडियोस में देखा है कि जो पुराने बहुत ही पुराने जमाने के लोग थे, वो जो ह्यूमंस थे, वो लगता था, ये समझ नहीं आता था कि ये एनिमल्स है या ह्यूमंस है। क्या ह्यूमंस सब वैसे होते थे, मंकीज जैसे? न देखिए, ये इन लोगों की जो वेस्ट में ना, यूरोप में लोग चूंकि अल्लाह को उस तरह नहीं मानते जिस तरह हम मानते हैं खालिक, और बहुत सारे तो मानना नहीं चाहते अल्लाह को। तो वो बोलते हैं कि नहीं, अल्लाह ने इंसान नहीं बनाया, इंसान खुद ब खुद बन गया। भाई खुद ब खुद कोई चीज़ भी नहीं बनी है, दुनिया भी खुद ब खुद नहीं बनी है, कोई एक पत्ता भी खुद ब खुद नहीं बन सकता। ठीक है, तो वो उन्होंने फिर बोला कि नहीं, इंसान किस तरह बना होगा, वो बंदर से बना होगा। अच्छा, मसला क्या हो रहा है इनके साथ? जब इन्होंने बोला कि इंसान बंदर से बना है, तो स्टेजेस में बना होगा ना, पहले बंदर, फिर बंदर से थोड़ा बेहतर, फिर थोड़ा बेहतर, फिर थोड़ा सा बेहतर, फिर इंसान। अब इन्होंने बोला बंदर तो बना, बंदर के इनके पास मिल जाते हैं स्केलेटन, लेकिन वो इंसान जो अकल, इतना अक्लमंद होता है, बंदर और इंसान में हजारों गुना फर्क है। इंसान बंदर से हजारों गुना ज्यादा स्मार्ट, अक्लमंद है। स्मार्ट है ना। ठीक है ना जी? तो वो अब इनको क्या हुआ, ये ढूंढने निकले कि वो ये बीच में क्या हुआ, बीच में लोग कहाँ गए। हमें होता तो कोई रिकॉर्ड तो होता ना, कहीं उनका फॉसिल मिलते कि अच्छा पहले ये बंदर था, फिर बंदर से थोड़ा और अक्लमंद, फिर थोड़ा और अक्लमंद, फिर थोड़ा और अक्लमंद, वक्त के साथ साथ। वो उनको मिलके नहीं दिया। ठीक है, कुरान क्या बोलता है, क्या ख्याल है तुबा, कुरान क्या बोलता है, इंसान कैसे बना, बताएंगी आप? अल्लाह ताला ने बनाए। हाँ, हजरत आदम को अल्लाह ने बनाया ना, अल्लाह ने बनाया, फिर अपनी रूह फूंकी उसमें। ठीक है, और फिर उनको फरिश्तों के सामने अल्लाह ने पेश किया और उनको नॉलेज दी और बोला कि भाई इन चीज़ों के नाम बताओ। हजरत आदम ने सब चीज़ें बता दी, इसलिए वो इंटेलिजेंट थे, बहुत इंटेलिजेंट बनाया था। तो अल्लाह ने बोला फरिश्तों से कि तुम, पहले फरिश्तों से बोला तुम नाम बताओ, उन्होंने बोला नहीं, हमें तो नहीं मालूम, हमें तो वही आता जो आपने बताया। फिर हजरत आदम से बोला तो हजरत आदम ने हर चीज़ का नाम बता दिए। ठीक है, उनको नॉलेज दी गई थी, अकल दी गई। जी, जी बोलिए मरियम, आप कुछ बोलना चाह रही है? सर, आपको पता है आज हम मक्का जाएंगे। मरियम, आप कुछ बोलना चाह रहे हैं? ओ अल्हम्दुलिल्लाह, चलें, सही है। काबा जो है वो काबतुल्लाह, अल्लाह का घर है इंशाल्लाह। मरियम, फिर से बताना, आपकी आवाज नहीं आई मुझे। मरियम मेरी बेस्ट फ्रेंड है, मेरी भी। सर जी बोलिए। आपको पता है मरियम मेरी बेस्ट फ्रेंड है। अच्छा, माशाल्लाह, जिस तरह आप लोग सब मेरे बेस्ट फ्रेंड हैं, है ना? मेरा नाम भी, मेरा दूसरा नाम मरियम है। ओ माशाल्लाह, बहुत प्यारा नाम है, बहुत मेरे खूब। पापा ने मेरा नाम इब्राहिम, खालिद आप कैसे रखा, हैं? मेरे पापा ने मेरा नाम ठीक हूँ सर। खैरियत से, मरियम। बहुत अरसे बाद हम आपको देख रहे हैं। आप सब खैरियत है आपके पास? जी जी। माशाल्लाह। तो मैं आपसे ये बात कर रहा था कि हमें कहाँ से मिलता है इंफॉर्मेशन कि हजरत आदम को अल्लाह ने बनाया था? कुरान से। कुरान से। कुरान से मिलता है ना। अच्छा, जो क्रिश्चियन है,
अगर आप अभी शावर क्रिश्चियन कुरान को मानना नहीं चाहते, ठीक है। तो क्रिश्चियन जो है वो कुरान को मानना नहीं चाहते। अब वो जो मानना नहीं चाहते तो वो उनको मालूम ही नहीं कि भाई कुरान जो इंसान है वो डायरेक्टली अल्लाह ने बनाया है। फिर वो अपनी थ्योरीज जनरेट करते हैं, ठीक है। थ्योरीज जनरेट करने में कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन आपने अगर कुरान पढ़ी हुई हो और आपके पास कुरान की नॉलेज हो, तो फिर जो आप थ्योरीज जनरेट करेंगे, जो बनाएंगे थ्योरीज, वो हकीकत से ज्यादा करीब होगा। लेकिन हम कुरान ही ना पढ़ें जो कि अल्लाह का डायरेक्ट कलाम है हमें। तैयबा, आप अपने अपने आप को म्यूट करेंगी प्लीज? मैं म्यूट कर सकता हूँ? हाँ, म्यूट। ओके। सही है। तो हर चीज में अगर हमने कुरान ही नहीं पढ़ी तो हमें मालूम कैसे होगा कि अल्लाह ने कौन सी चीज कैसे बनाई, अल्लाह मियाँ क्या चाहते हैं कि हम क्या करें या क्या ना करें, है ना। तो कुरान तो हमें पढ़नी बहुत जरूरी है। हर एक को, हमें से हर एक को ये प्लान करना चाहिए कि हम इंशाल्लाह कुरान से जुड़ जाएंगे। कुरान हम बार बार पढ़ेंगे, कुरान हम समझ के पढ़ेंगे, अरबी सीखेंगे, डायरेक्टली अल्लाह से हम डायलॉग करेंगे। कुरान जब आप अरबी में पढ़ती है ना कुरान, तो फिर अल्लाह से आप डायरेक्ट डायलॉग कर रही होती हैं। जी जी बोलिए। मैं पता है हिफ्स करने जाती हूँ। माशाल्लाह माशाल्लाह। आप कहाँ हैं मरियम? आप बाहर हैं या पाकिस्तान में? नहीं, हम लोग जद्दा में है, जद्दा। अच्छा माशाल्लाह। तो आपकी वहाँ दोस्तें, अरब दोस्तें हैं? हाँ जी, थोड़ी हाँ, क्योंकि जहाँ मैं जाती हूँ उस मदरसे का नाम है फुरकान, तो वहाँ पे बहुत ज्यादा मेरी दोस्तें हैं। अरब की हैं, अरबी हैं वो? अरबी बोलती हैं सिर्फ? जी। बहुत अच्छी बात है। आप उनसे बात कर करके ना अपनी अरबी भी डेवलप कर लें, तो फिर आपके लिए बड़ा आसान हो जाएगा कुरान, अल्लाह से डायरेक्टली बात करने के लिए, है ना। जब आप कुरान पढ़ेंगी जो कि अल्लाह का कलाम है, तो वो आपको फिर समझ में आएगा कि अल्लाह जो है वो आपसे क्या बोल रहे हैं और आप अल्लाह से क्या गुफ्तगू कर रही हैं। ठीक है। अच्छा अबीरा, आप कुछ पूछना चाह रही हैं? आपका हैंड रेज है। मैं बोलती हूँ, मैंने और मामा ने कुछ दिनों पहले चुनटियों के बारे में एक वीडियो देखी थी कि वो कैसे रहती हैं। मैं वो वीडियो आप लोगों को दिखाना चाहती हूँ। चले मैं आपको फिर शेयरिंग की दे देता हूँ। मैं आपको पहले को होस्ट बना देता हूँ। वो लगी हुई है वीडियो। नहीं नहीं चली, दिखाओ मुझे तो। चलें अबीरा, मैंने आपको होस्ट बना दिया, आप दिखाइए, शेयर कर सकती हैं आप। रूही, आप कैसी हैं? जी सर, अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से हूँ। आप कैसे हैं सर? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। मेरा असल में मकसद ये था, पूरा जो डिस्कशन हो रही थी हमारी, कि हम प्रैक्टिकली हमने चीज़ों को करना छोड़ दिया, हर चीज़ अल्लाह पे डाल दी कि अल्लाह चाहेगा तो। अल्लाह अल्लाह तो बोला है कि कुरान बड़ा क्लियर बताता है कि अल्लाह क्या चाहता है और क्या नहीं चाहता। तो हमने कुरान को छोड़ के जो है और दूसरे ज़राए ले लिए, जिसकी वजह से इस मुसलमानों की हालत हो रही है। मेरे नज़दीक सिर्फ एक ही है पैमाना, कि अगर मुसलमान बेहतर हो रहे हैं, उनके हालात बेहतर हो रहे हैं, तो उसका मतलब वो सीधा रास्ता अल्लाह का फॉलो कर रहे हैं। और अगर नहीं हो रहे बल्कि करप्शन की तरफ जा रहे हैं और मुसलसल जो है नीचे जा रहे हैं, और छोटी छोटी कौमें जो हैं उनसे बदतमीजी करती हैं और हम कुछ नहीं बोल सकते, तो इसका मतलब ये है कि हमने हमने रास्ता गलत पकड़ा हुआ है। जो इस वक्त हमारी हालत, 1000 साल में कितने उलेमा आए होंगे, हजारों में बड़े बड़े जय्यद बड़े उलेमा, लेकिन क्या वजह है कि हम मुसलसल नीचे जा रहे हैं? ये सर बड़ा उलमा खुद इंटरेस्टिंग भी सवाल है। मैं मुत्तहिद अगली नहीं है। बार, उलमा खुद भी मुत्तहिद नहीं है। मुझे तो इतना दुख होता मैंने है वो कि मुत्तहद तो कभी हो ही नहीं सकते, दो आदमी भी नहीं हो सकते, इसलिए कि अल्लाह ने हर एक को अलग थिंकिंग दी है। मैं यही तो बोलता हूँ कि जब आप कुरान पढ़ती हैं तो डायरेक्टली अपनी थिंकिंग से आप कुरान समझती हैं। आप अगर किसी और की थिंकिंग से सर मेरा कुरान मुत्तहिद होने का समझने की मतलब, कोशिश करेंगी तो आप कंफ्यूज होंगी। मेरा मुत्तहिद होने का मतलब ये नहीं है कि वो कोई जमीयत जमीयत इकट्ठी फॉर्म कर ले, हालांकि वो भी पॉसिबल है।
क्योंकि जब आपका मकसद एक होता है तो फिर आप इंडिविजुअल डिफरेंसेस को भुला देते हैं। जैसे सहाबा इकराम भी तो अलग अलग थिंकिंग प्रोसेस के लोग थे, और कितने देखिए, मतलब आप मुझे हम कुरान की एक आयत बता दें जिसमें लिखा हो कि तुम अपने उलमा को फॉलो करो नहीं नहीं बिल्कुल या फॉलो अपने कर उलमा के पीछे चलो। कोई एक आयत एक बता दें कुरान की। तो आपकी तो हमारी जिम्मेदारी नहीं रखी। अगर हम जबरदस्ती अपने ऊपर मुसल्लत करते हैं किसी को तो हमारा कसूर है, अल्लाह का कसूर नहीं है, नहीं किसी और का। जी मरियम, आप कुछ बोलना चाह रही हैं? जी सर, ये देखे बेबी है ये तो, कोई बेबी है, ये गुड़िया है? अच्छा, नहीं। माशाल्लाह, अल्लाह की शान, देखिए अल्लाह की शान, सुभान अल्लाह। जी अबीरा, आप दिखा रही हैं, सॉरी रूही, आप कुछ बोलना चाह रही हैं? और बस सर मैं सिर्फ यही कही थी कि ये इनको तो हम एज अ लीडर्स लेना किसकी तरफ देखें कि जो नहीं, क्यों जो देखते हैं, क्यों करे देखते किसी हैं? आपको बोला तो नहीं है कुरान ने? हमने जबरदस्ती अपने ऊपर मुसल्लत लोग किए हैं, और फिर हम जो हैं वो दीन से दूर निकल गए। हम परेशान हैं, हम कंफ्यूज हैं, लेकिन हम उनको जिम्मेदार नहीं ठहरा सकते। वो ठीक है, जो कर रहे हैं अल्लाह समझेगा, वो अपने अकल के लिहाज से कर रहे हैं। लेकिन हमें जो अल्लाह ने इतना बड़ा, बहन से बड़ी अकल दी है, वो हम क्यों नहीं इस्तेमाल करते? सही बात। सोचने की बात। अल्लाह का दीन तो बहुत प्यारा है, बहुत सिंपल। मैं जिस तरह आप लोगों से बोलता हूँ, मैं तो कोई कॉम्प्लिकेशन देखता ही नहीं अल्लाह के दीन। अल्लाह तो बहुत ही जबरदस्त हस्ती है। अल्लाह की उस जबरदस्त हस्ती से अगर हम जुड़ जाएं, डायरेक्टली उससे कलाम करें, उससे हदायत मांगे, और जिस तरह उन्होंने उसने बोला है जिंदगी गुजारने की, हम उसकी कोशिश करें। हम परफेक्ट नहीं, अल्लाह भी बोलते हैं आप परफेक्ट नहीं। तो आप देखेंगे कि जिंदगी में मजा आएगा और आखिरत भी हमारी बनेगी इंशाअल्लाह। क्या ख्याल है? इंशाल्लाह इंशाल्लाह। इंशाअल्लाह। अब वो कहाँ है अबीरा, आप दिखा रही हैं? अबीरा ऑफलाइन चलेगी? मेरा ख्याल ऑफलाइन चली गई है। जी कानिता, आप कुछ पूछना चाह रहे हैं? आप कुछ, कोई दिखाएगा? अबीरा मेरा ख्याल वो ऑफलाइन चले गई। अबीरा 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 नहीं है, सही है। वो भी आएंगी तो फिर वो दिखाएंगी। तो मैं असल में, देखिए आप लोग सबको ये बोल रहा हूँ कि आप लोग अभी छोटे हैं ना, आप लोगों की उम्र कम है। अकल में छोटे नहीं है, सिर्फ जिस्म में छोटे, अकल में ज्यादा है। आप लोग सब जो हैं, क्या ख्याल है आमना, आपकी अकल कितनी होगी? 2 किलो होगी, 3 किलो होगी? 4 किलो। अनइमेजिनेबल। 4 किलो भी कुछ नहीं है। अल्लाह ने आपको इतनी आज़ादी दी है, आप कहीं भी पहुंच सकती हैं। आप सोचे, जैसे अभी जो साइंटिस्ट ने भी हमें बनाया, वीडियो बना के दिखाया, तो आपकी अकल तो कहीं भी पहुंच सकती है। इकबाल बोलते हैं ना कि सितारों से आगे जहां और भी हैं। तो अल्लाह ने तो हमें जो विजन दिया है, वी कैन गो एनीवेयर, एनीवेयर। वी आर सो स्मार्ट, अल्हम्दुलिल्लाह, कि हम जहां चाहें, जिस चीज को सोचना चाहें, हम कर सकते हैं। हम, हाँ अबीरा आप आ गई हैं, दिखाएंगी? यस। ओके दिखाइए अब आप। मैंने आपको मैं आपको को होस्ट दोबारा बनाता हूँ, मेरा ख्याल को होस्ट, मैंने आपको को होस्ट बनाया अबीरा। ठीक है। Simply small, and yet a colony of up to 250,000 ants call it home. But here's the secret. That mound is just the tip of an enormous iceberg. So let's take a closer look at what's inside an anthill. The mound is really the top of an enormous underground structure हाँ हाँ which जी, is आ रही है basically बेटी। a giant nursery. सुभान At अल्लाह। first glance, the fire ant hill, or mound as it's properly called, looks impossibly small. And yet,
A colony of up to 250,000 ants call it home. But here's the secret. That mound is just the tip of an enormous iceberg. So let's take a closer look at what's inside an anthill. The mound is really the top of an enormous underground structure, the nest, which is basically a giant nursery, a nice, cozy place to raise babies. A lot of babies. Their mother, the queen, roams around the nest while laying 1,500 eggs a day. Now, all those baby ants need to live in a narrow temperature range to grow. So that nest sports temperature-controlled rooms, and it does so without the help of an AC unit. The secret is in the design. The nest is arranged like an ice cream cone. At the top, you have the mound, the ice cream, as it were. Because it's above the surface, it warms from the heat of the sun. So the babies can snuggle up in toasty chambers networked throughout the mound. But they can't stay there all day, or they'd get too hot. That's where the cone part of the ice cream cone comes in. The mound is connected to several vertical shafts that plunge up to 2 meters beneath the ground. That's taller than most humans. Throughout the day, adult ants ferry the babies up and down the shafts, chasing that perfect temperature for their young charges. The nest also sports dozens of tapering tunnels that branch off from these main shafts. These connect to small chambers where the ants rest, eat, and feed the babies until it's time to move the little ones once again. Now, there's one more type of tunnel inside the nest, but only a few ants ever use it. You see, someone needs to find food for the rest of the colony, but running around outside the nest is dangerous business. That's where forager tunnels come in. These are a couple of horizontal passages buried just a few centimeters from the surface. But they run throughout the entire territory, which can cover up to 185 square meters of land. By scurrying through these passageways, the scouts can stay underground as long as possible. But unfortunately, the nest and all its roads can't protect the ants from every threat. It turns out all sorts of critters sneak inside fire ant nests. And while many of them are actually harmless, others are horrible house guests. For example, beetles burrow into the nest and devour the eggs and larvae. But invaders aren't the only threat to the colony. Occasionally, clueless humans or major floods disturb the nest. And when that happens, the fire ants have only one option: leave. Once a year, on average, the colony will move out and build an entirely new nest from scratch. And best of all, they only need a few days to do it. That's right, practically overnight, meters upon meters of tunnels can pop up in your yard. And all you'll notice is a tiny mound. सुभान अल्लाह। आपने देखा कि अल्लाह ने क्या जबरदस्त बनाया है। हर चीज अल्लाह की, हर मखलूक जो है अल्लाह ने ऐसी जबरदस्त बनाई है। अल्लाह बोलते कि तुम तो मक्खी भी नहीं बना सकते, तुम तो मच्छर भी नहीं बना सकते, मक्खी का पर भी नहीं बना सकते, और नहीं बना सकता इंसान। और जितनी दुनिया में करोड़ों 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 जो चीजें हैं वो सब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बनाई। और अल्लाह को मालूम है किस तरह रहते हैं, और वो जो है उनको किस तरह बच्चे पैदा करते हैं, किस तरह वो बड़े होते हैं। तो अल्लाह तो हर चीज पे काबू, अल्लाह का हमारा भी हर चीज पे काबू है। तो जो लोग नुकसान होगा, अल्लाह का तो नुकसान ही होगा। क्या ख्याल है अबीरा, अल्लाह का नुकसान होगा या इंसान का नुकसान होगा? ठीक है, और अल्लाह की जो, हाँ, फिर अल्लाह ने इंडेंट नहीं किया हदायत के लिए। अल्लाह ने कुरान उतार दी, अल्लाह ने अकल दे दी, अल्लाह ने नेचर दे दिया। नेचर पे गौर करो। नेचर क्या कहलाते हैं? आयात। आयात का मतलब अल्लाह की निशानी। सही है। मरियम आप कुछ बोल रही हैं? ओहो माशाल्लाह। क्या नाम है इनका? इनका नाम क्या? अली है। चलिए, मेरा नाम भी अली है, मोहम्मद आबिद अली। माशाल्लाह।
सही है। ठीक है, तो मैं आप लोगों को असल में यही बताना चाह रहा हूँ कि अल्लाह ने जबरदस्त दुनिया बनाई है। जो नेचर है, नेचर मतलब जिस तरह अल्लाह ने किसी चीज को बनाया और जो अल्लाह जिस तरीके से उसको चला रहा है, अल्लाह की सुन्नत, अल्लाह का तरीका। जी अबीहा बोलिए। अबीहा आप कुछ बोलना चाह रही हैं? आपकी आवाज कट गई अबीहा, दोबारा बोलिएगा। आ, आ, अब ना आपको कुछ समझ में आ रहा, मुझे समझ में नहीं आ रहा, असल में आवाज मुझे भी कुछ नहीं कट आ रही है। रहा। अच्छा, अबीहा दोबारा बोलिएगा। सर मैंने आपको दिखा दी, मैंने दिखा दी। अच्छा, आप दिखाना चाहें, दिखाइए। सर तस्वीर है क्या, दिखा? सर आपकी आवाज कट कट के आ रही है। बहुत या वो है, मूवी तो नहीं है? क्या क्या जी, के लिए मुझे फिर आपको को होस्ट बनाना होगा। वो नहीं क्या कुछ भी ऐसा पूरा रहो सुनाओ यार। ओ नो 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 सर आवाज नहीं आ रही। सर अभी कुछ कर रहे हैं। अब आवाज आ रही है? जी जी आवाज सही आ रही है? जी जी अच्छा, चले जज़ाकल्लाह। सर जी बोलिए। मेरे दादा का भी नाम अली है, मोहम्मद शाहिद अली। अच्छा माशाल्लाह, सही है। बहुत खूब। तो कोई कौन कट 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 चाह रहे थे आप? दिखाना चाह सर आपकी आवाज नहीं आ रही। इतनी दिनों से क्लास में एक बच्ची नहीं आई जो बहुत ज्यादा स्क्रीन शेयरिंग करती थी, जिसका नाम जैनब था। अच्छा, नहीं मैं याद इनकी बात करी। मेरी आवाज सही आ रही है मरियम? जी अच्छा सही है। वो आजकल आज इंटरनेट बार बार गड़बड़ कर रहा है। मैंने आप लोगों से एक सवाल पूछा था कि अब आप लोगों को सबको जवाब मालूम है उसका, कि हर चीज जो है वो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बनाई है, जो तमाम चीजों का रब है, बनाने वाला, पालने वाला, चलाने वाला, देखने वाला, है ना। और अल्लाह जो है वो
आप बोलिए कि अल्लाह से कोई ज्यादा आपसे प्यार कर सकता है? क्या ख्याल है? क्या ख्याल है आमना? अल्लाह से ज्यादा कोई प्यार कर सकता है आपको? नहीं। नहीं कर सकता। अब ये ना बिल्कुल सही बोल रहे हैं। अल्लाह सब ज्यादा प्यार भी करते हैं। फिर तो दुनिया में फायदा होगा तुम्हें, दुनिया में तुम अच्छे से रहोगे और आखिरत में भी तुम्हें जन्नत मिलेगी। और ये काम करोगे तो दुनिया में तुम्हें नुकसान होगा और आखिरत में तुम्हें दोजख मिलेगी। ठीक है। और अल्लाह माफ करे, जो जन्नत में जाएंगे वो हमेशा के लिए जन्नत में जाएंगे, और जो दोजख में जाएंगे वो भी हमेशा के लिए दोजख में जाएंगे। मेरी आवाज कट रही होगी ना, ये इंटरनेट का ये। तो हमें बड़ा ख्याल करना चाहिए। फिर अल्लाह ने हमें जो तमाम बातें बताई हैं वो किस में बताई हैं? अल्लाह ने तमाम बातें हमें किस में बताई? कुरान में। जी, कुरान में भी। और फिर हमें अकल भी दी है ना अल्लाह ने। अगर अकल जो अल्लाह ने दिया, अगर हम उसको चढ़ने के लिए भेज देंगे, जाओ तुम भैंस की तरह बाहर चढ़ के आओ, मैं तुम्हारे बगैर रहूंगा, तो क्या होगा? नुकसान किसको होगा? हमें। हमें नुकसान। हमें हमें तो अकल को हमेशा साथ रखना है। और फिर आंखें खोल के देखना चाहिए हर चीज को। अल्लाह को बोलते हैं ना, निशानियां हैं। अल्लाह की तमाम क्रिएशन में अल्लाह की निशानियां हैं। तो हमें जो है फिर वो अल्लाह की निशानियों को देख के भी हम अल्लाह को पहचानते हैं, और उससे हमें मालूम होता है कि भाई क्या सही है क्या गलत है। खदीजा, आप कुछ बोलना चाह रही हैं? माशाल्लाह। आज स्वीडन के अंदर सन निकला हुआ है, सूरज। ओह अच्छा, बड़े दिनों बाद निकला। पहले क्या था, वो क्लाउड्स होते थे। हाँ जी, बहुत दिनों बाद निकला। अच्छा माशाल्लाह। मुझे याद है जब हमारा स्वीडन नॉर्वे में चलता था तो सर्दियां बहुत होती थी, लेकिन एक खास बात है, जो आपके बाल्टिक सी है ना, जिसमें स्वीडन नॉर्वे ये सब चीजें लगते हैं, जिसके कोस्ट में, वो बाल्टिक सी कभी इतनी सर्दी के बावजूद भी फ्रीज नहीं होता। वो पिघला रहता है। उसमें एक वार्म पानी का करंट है जो आता है अमेरिका से होते हुए, इंग्लैंड के साउथ से होते हुए, इंग्लिश चैनल से चढ़ते हुए वो बाल्टिक सी में जाता है। तो इसी तरह नॉर्वे में भी आप देखेंगे कि नॉर्वे में हालांकि खुद जमीन में तो खूब बर्फ गिरती है स्वीडन में, लेकिन वो जो बर्फ वो जमता नहीं है। बाल्टिक सी जो है वो ग्रेट लेक्स की तरह, कनाडा के लेक्स की तरह जमता नहीं है बाल्टिक सी। तो हम बाल्टिक सी में चलते थे, स्वीडन जाते थे, नॉर्वे जाते थे। एक लिसेकिल एक जगह है स्वीडन में, वहाँ हम जाते थे। वहाँ बहुत खूबसूरत जगह है। वहाँ पे काले काले पत्थर की चट्टानें हैं। वहाँ पे हमारा सर, जहाज जाता है। ये बोलिए। जी, हम लोग अभी दोबारा बोलिए। आवाज कट रही है आपकी खदीजा। स्टॉकहोम में है। वो पता नहीं वो कौन सा, वो साउथ में था। उससे सी पोर्ट था वहाँ, अभी ऑयल टैंकर का था, लेसिकिल नाम था, लेसिकिल उस पोर्ट का नाम था। अच्छा। तो ये था, चलें आपका। लेकिन इंशाल्लाह अगले बार जो है ना डिस्कस करेंगे कि जो इंसान होता है, इंसान को क्या काम करे तो वो दुनिया में भी से दिखा दी है। क्या सर, मुझे दिखाएगा? क्या दिखाएगी? कौन दिखाएगा? मुझे आपको बहुत बहुत सारी चीजें दिखानी है, पता नहीं अच्छा कितनी अच्छा, चीजें हैं। दिखाइए दिखाइए, जरूर दिखाइए। अभी क्लास लेते हुए मैंने ये बनाया टिश्यू से। ये पहले क्या है? ये बॉम्ब का डब्बा था। पहले अच्छा, ये बॉम्ब का डब्बा था, अब मैंने इसे ये बना दिया है। ये तो टिश्यू क्या चिपकाया है ऊपर इसके? जी, अच्छा पहले टिश्यू चिपकाया, उसके ऊपर स्प्रे कर दिया, उसके ऊपर एक और एक और एक और एक और एक और एक और। अच्छा, ये तो ये पेपर ये वेट हो गया, ये पेपर वेट बन गया पेपर के ऊपर रखने के लिए।
नहीं, ये क्या बस मैंने तो ऐसे फिर ही और ये क्या है? ये क्या चीज नया है? पाउच मिला है इसलिए वो ऐसे बनाया है, ताकि जब कचरा डालना हो तो इसमें डालूं फिर। अच्छा अच्छा, बीच में सुराख है। सही। और क्या चीज है आपके पास? सही। आपने भी हाथ में क्या पकड़ा हुआ था? वो कुछ ये डिजाइन सा था, पेपर कटा हुआ। ये मैंने चीज बनाई है खाने फोल्डिंग वाली चीज तो मैट्रेस नहीं से। है? अच्छा अच्छा, माशाल्लाह। क्या क्या है वो? दूर से नजर मैंने तकियों से और फोल्डिंग मैट्रेस से ये बनाया है। ये शायद मैंने आपको पहले भी दिखाई थी, पेंसिल कान से। गोल्ड। हाँ, सही है। ठीक है, बिल्कुल सही। चले, सही है। अगर आप लोग कोई पूछना चाह रहे हैं मुझसे कोई बात। कल गेस्ट आए थे, पोनिया भी मिली। पोनिया? पोनी किसकी है, दिखाइए। ये पोनी बैंड्स हैं क्या? ये पोनी बैंड्स पोनी हैं है। पोनी पे लगाने के लिए। हाँ, सही। सही है। पोनी टेल क्या होती है, आप लोगों को मालूम है? पोनी टेल क्या होती है, किसी को मालूम है? जी। वो क्या होती है बताइए? पोनी टेल बाल से पीछे जो होती है ना टेल, लेकिन असल मतलब है घोड़े घोड़े की बच्चे की दुम। पोनी बोलते हैं ना घोड़े के बच्चे को। तो घोड़े के बच्चे की जो दुम है वो पोनी टेल कहलाती है। सही है। चलिए ठीक है, माशाल्लाह। ठीक है खदीजा, आप कुछ बोलना चाह रही हैं? बैठ गया, इब्राहिम भी बैठ गया। हैंडल करना भूल हाँ, गई। माशाल्लाह, लग रहा है कि इब्राहिम जो है वो हमसे तेज निकल जाएगा। हमसे, आप लोगों से सबसे आगे चले जाएगा थोड़े दिनों बाद, देख देख के। इंशाल्लाह। चले, इब्राहिम खत्म का हम करें इंशाल्लाह प्रोग्राम इंशाल्लाह, फिर अगले। हाँ आपकी क्या, आवाज कट गई अपना। हम वॉकर हाँ। लेंगे इंशाल्लाह इब्राहिम का। अच्छा, इब्राहिम की क्या एज हो गई है? 9 मंथ।5-6 मंथ्स का हो गया? 9 मंथ्स? 9। ओ जबरदस्त। अच्छा, कजन है जिसका नाम माशाल्लाह। मोहम्मद है, अभी वो शायद 2 साल का है। अच्छा, माशाल्लाह, वो तो जवान हो गया है। 2 साल तक जवान है यार। वो तो माशाल्लाह। वो तो और 2 साल खदीजा का। अली है। चलिए भाई, ठीक है। अल्लाह हाफिज, फिर इंशाल्लाह हम मिलेंगे अगले सैटरडे को। अल्लाह अल्लाह हाफिज। हाफिज। अल्लाह हाफिज, अल्लाह फी अमान अल्लाह अल्लाह बेटा। हाफिज। अल्लाह हाफिज बेटा। अल्लाह हाफिज। हाफिज। अल्लाह हाफिज।